हेलो। डॉक्टर। डॉक्टर हो? आप किस चीज़ के डॉक्टर हो? आपका पेट ठीक करो। मेरा पेट ठीक कर रहे हो? डॉक्टर, डॉक्टर साहब। हेलो। हेलो। सर जी। क्या हो गया? सर जी आप दवाई भी तो दोगे। दवाई दे दो। कैसे चेक करते हो डॉक्टर साहब? आपको चेक करना। चेक करोगे आप? ये आपका क्या है? ये क्या लगा रखा आपने ईयर में? ये क्या है डॉक्टर सर? ये ठीक करने के है। ये ठीक करने का होता है? ये बस डॉक्टर के ही पास होता है क्या? आप डॉक्टर बनो। मैं डॉक्टर बन जाऊं? अरे आप ही अच्छे लग रहे हो। आप डॉक्टर बनो। मैं डॉक्टर बना दी। अब आप क्या करोगे फिर? आपके दवाई लेना पड़ेगा। दवाई देनी पड़ेगी? कितने पैसे लोगे आप? अरे सारे पैसे। सारे पैसे? अरे डॉक्टर, मुझे तो लग रहा है आप ही बीमार हो। आप बीमार हो? मम्मी मैं नहीं। आप डॉक्टर हो, मैं बीमार हूँ। आप बीमार हो? क्या हुआ है आपको? बीमार है। अच्छा चेक करना पड़ेगा। आपको चेक करते हैं। अरे आपको तो खांसी हुई है। कैसे हो गई खांसी? क्या खाया था? चिप्स खाया था। कितनी बार मना किया है बच्चे चिप्स नहीं खानी नहीं खानी, फिर क्यों खाई आपने? क्यों खाई? मम्मी जूस पिया मैंने। किस चीज़ का जूस पिया था? मम्मी उसका लागली थे ना, उसका जूस पिया। गन्ने का पिया? हाँ। गन्ने का? आपने आइसक्रीम खाई थी? कब? मम्मी आइसक्रीम आ रहा था, वो खा ली। वो खा ली? हाँ। इसीलिए गला खराब है आपका, बोला नहीं जा रहा। अब क्या करें? मम्मा अब क्या करें? बोला। कौन? मैं अरे खांसी में। खांसी तो हो रही है। अरे नहीं हुई? ठीक हो आप? आप अकेले आ गए डॉक्टर के पास? आपकी मम्मी नहीं आई, ना ही आपके पापा आए? कहाँ हैं दोनों? अरे आपके मम्मी पापा कहाँ गए? मम्मा पापा ड्यूटी पे गए? अरे बच्चे को अकेला छोड़ गए? आपको अकेला छोड़ गए बच्चे? क्या हो गया आपको? बीमार। बीमार हो आप? आपको अकेले छोड़ के क्यों चले गए मम्मी पापा? फोन करो अपने पापा के पास, बुलाओ, बात करो एक बार फोन पे। अपने पापा से बात करो और बुलाओ, डॉक्टर बुला रहे हैं पापा जी, बोलो। दिखाओ, अब दिखाओ। हाँ फोन मिलाओ अपने पापा के पास।